दोस्तों आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन कीबोर्ड लाया हूँ। आप अगर कोई भी दुकान में जाएंगे कीबोर्ड लेने के लिए तो वो दुकान वाला आपको 300 साढ़े 300 से कम में कीबोर्ड देगा ही नहीं। तो आज मैं आपके लिए एक मस्त सा कीबोर्ड लाया हूँ 200 रुपये में। तो आप उसे ले सकते हैं, वो एकदम अच्छे से काम करता है। मैंने उसे 4 दिन तक यूज़ किया है और फिर आपको दिखा रहा हूँ। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। ये देखिए मेरे को किस तरह की पैकेजिंग में ये आया है। तो अभी मैं इसकी अनबॉक्सिंग करता हूँ। ये देखिए कीबोर्ड को मैंने बॉक्स से बाहर निकाल लिया है। तो अभी ये एक बबल रैप में इसका बॉक्स आया है अंदर। तो अभी मैं कीबोर्ड के बॉक्स को बाहर निकाल लिया है। ये देखिए वाइड कीबोर्ड, 1 साल की वारंटी और ये कुछ इसके फीचर्स लिखे हैं। तो ये देखिए बॉक्स इधर से पहले से फटा हुआ है। तो अभी मैंने कीबोर्ड को बॉक्स से बाहर निकाल लिया है। ये देखिए किस तरह से पन्नी के अंदर एक पैक होके आया है। ये देखिए इसका USB पिन। और अभी मैं इसे इस पन्नी से बाहर निकालता हूँ। ये देखिए ब्लैक कलर में एकदम अच्छा दिख रहा है। इसकी कीज़ भी बहुत सॉफ्ट है। मैंने इसे यूज़ किया है 4 दिन तक। ये देखिए पीछे से किस तरह से है। आप इसे फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। आपको सर्च में डालना है कीटेक वायर्ड कीबोर्ड, तो ये आपको मिल जाएगा। तो अभी मैं इसका स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ। ये देखिए ये मैंने 8 तारीख को मंगाया था और मेरे को 12 तारीख को मिला था। ये 200 रुपये का है। तो अभी मैं इससे आपको कुछ लिख के दिखाता हूँ। ये देखिए लाइक एंड सब्सक्राइब। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी और नई नई चीज़ें लाता ही रहता हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।